रिश्तों की मजबूती तभी बनती है कभी कुछ अनकहा सुन लिया जाए और कुछ कहा हुआ अनसुना कर दिया जाए। कभी आपकी मान ली जाए तो कभी मेरे हिस्से की बात आप मान लें। तुमने ये नहीं किया तो ठीक है, हम ये रिश्ता तोड़ देते हैं। इसका मतलब है कि आप अपना कुछ मनवाना चाहते हो उनसे। और अपना मनवाने का मतलब प्यार नहीं होता, अपना मनवाने का मतलब तो स्वार्थ होता है। आप जब उनकी खुशी के लिए काम करने लग जाते हो तब आप फिर रिश्तों को संभालना सीख जाते हो। ऊंच नीच तो आएगी, इस दुनिया में कोई रिश्ता ऐसा नहीं है जो एक ही ट्रैक पर